spent. And we will start by lighting the lamp. Prahlad Singh Tipania and members of the Somaya family will be lighting the lamp. धन्यवाद। मुझे अंग्रेजी नहीं आती है, हिंदी में करूँगा। कबीर महोत्सव में आप सबका हृदय से बहुत स्वागत है और मैं सबसे पहले सुमया कॉलेज को हृदय से साधुवाद ज्ञापित करूँ कि इस कबीर महोत्सव के माध्यम से, कबीर फेस्टिवल की वजह से आप सबसे रूबरू होने का अवसर हमें दिया। आज हमारे बीच में देश और दुनिया की जानी मानी सूफी और संतों को गाने वाली सोनम कालरा जी हैं और उनके साथी हैं, उनका हृदय से स्वागत है। अभी जो दीप प्रज्वलन का कार्यक्रम हुआ माताजी के द्वारा, और वो इसका प्रतीक है कि ये रोशनी, ये प्रकाश सब में है, परंतु किसी न किसी कारण से यदि उसके ऊपर कोई पर्दा पड़ा हो तो उस पर्दे को दूर करने के लिए ऐसी शख्सियत काम करती हैं, और इसी के प्रतीक स्वरूप सबके अंदर वो रोशनी, सबके अंदर वो नूर, सबके अंदर वो लाली का चमक, उसका प्रकाश फैले, ताकि अज्ञानता रूपी, नासमझी रूपी, हद रूपी, जाति रूपी, धर्म रूपी या और अनेक प्रकार की जो दीवारें खड़ी हो वो दूर हो जाए और सबको प्रकाश में एक नूर नज़र आए। इसी के तारतम्य आज यहाँ पर आयोजन किया गया है। और बस अब बीच में बाधा नहीं बनना चाहते हैं, हमारे बीच में सोनम जी हैं और आप हैं, पुनः आपका बहुत बहुत स्वागत। और इसमें जो आपके बीच में हमें आने का अवसर मिला है वो विशेष रूप से फाल्गुनी जी, पंक्ति बेटी और भी इनके जितने साथी हैं उनकी वजह से शायद आप सबसे हम रूबरू हो सकें, इनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। साहिब बंदगी। एक ओंकार सतनाम या इलाहा इल्लल्लाह, एक ओंकार सतनाम, ओम भूर्भुवस्व, एक ओंकार सतनाम, करता पुरख ओम भूर्भुवस्व सतनाम, एक ओंकार
Thy grace appear.
save us far and ways will lead us Mala. Thank you. Good morning, and thank you so much for being here today. I'm sure it's very exciting to be able to miss class and attend a concert. What you heard was an excerpt from the Sufi Gospel Project
The Sufi Gospel Project, as the name suggests, is an attempt to take the many different voices of faith and to try and put them together to create one voice. The idea came about when I was asked to sing gospel music, which is Christian devotional music, at the dargah, please don't touch the mixer, at the dargah of the Sufi saint Inayat Khan. I wanted to do something that was befitting of the space, and that's when the idea to blend the voices of many different religions came about, because the true meaning of Sufism is an acceptance of all humanity, an acceptance of each and every person's truth, no matter what that may be, whether it's in a mosque or a temple, a church or a shrine. It's an acceptance that each truth is just as valid and that there is only one God. It's just that our ways of talking to that one God are different and our ways of reaching out are different. The next piece that we're going to do for you was Mahatma Gandhi's favorite hymn. And it is a plea to God to always watch over you, to always be there by your side in times of trouble. When we were creating the Sufi Gospel Project, we found a very interesting answer to that plea, to that request to God to always watch over you. We found a very interesting answer by Kabir Das, almost a missing piece of the puzzle. So this is the Sufi Gospel Project's version of Abide With Me, with a little help from Kabir. Abide with me, fast falls the eventide, the darkness deepens, Lord, with me abide. Yes.
my guidance they can be. Through the cloud, through sunshine, abide with me. I fear no foe. With thee a hand to bless is abnormal and tears more bitterness. Where is that still where grave thy victory? काबे कैलाश में ना मैं जप में ना मैं तप में ना मैं व्रत उपवास में ना मैं क्रिया कर्म में रहता ना ही योग संन्यास में ना ही प्राण में पिंड में ना ब्रह्मांड आकाश में ना मैं भ्रुकुटी भवर गुफा में सब श्वासन की श्वास में खीजी होए तुरंत मिल जा इस पल की तलाश में कहीं कबीर सुनो भाई साधु मैं तो हूं विश्वास में कहा मेरे बन
And an acceptance of all humanity. And I think Baba Bulle Shah's poetry spoke of human rights and equality long before the terms were even coined. He talked of, in this particular piece, he says, Chal Bulya Chal Othe Chaliye Jithe Sare Anne Na Koi Saadi Zaat Pachane Te Na Koi Saanu Manne. He says, take me, my friend, to that place, that utopia, that perfect place, where everyone is blind, where they cannot discriminate amongst us on the basis of caste, of creed, of gender, of religion. He talks of that utopia, a land where I believe, a land where there would be so much equality, where women would be safe, where no law could tell us who we could love and who we could choose to live with. He talks of that beautiful place many years ago. Until the philosophy which holds one race superior and another inferior is finally and permanently discredited and abandoned, we will speak out. Until there are no longer first-class citizens or second-class citizens of any nation, until the color of a man's skin is of no greater significance than the color of his eyes, we will speak out. Until the basic human rights are guaranteed to all without regard to race. Until that day that every continent knows equality and peace, we will speak out. We will speak out. Chal chal bulya chal othe chaliye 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 chal bulya chal othe chaliye jithe saare anne chal bulya chal othe chaliye jithe saare anne na koi saadi zaat pehchaane na koi saadi zaat pehchaane te na koi saanu manne chal
जल जल बुलिया जल पे चलिए चल चल बुलिया चल पे चलिए चल चल बुलिया It's a Persian poem. It's a song we just did on Coke Studio this season, season 3 of Coke Studio. So do check it out. It's called Man Manam Naman Manam, which means Main Hoon Bhi Aur Nahi Bhi. It means that Main Tere Ishq Mein Itna Khoya Hoon Ke Main Is Duniya Mein Hoon Bhi Aur Nahi Bhi. It also means even though you can't see God, He is there. I am, yet I am not. And it's man manam, naman manam. The other thing I want to tell you is when we were putting the project together and I started looking for musicians that I would work with,
I was already working with Alex Fernandez, who is a Christian. I belong to the Sikh religion, and I was always asked that, why do you sing Christian bhajans? Why don't you sing only Gurbani, which is the Sikh devotional music? And I said, the answer is very simple as far as I'm concerned, because God has no religion, so I should be able to sing to God in any language, in any way that I feel fit. So when once we had put the project together and the musicians had come together, we realized we all belong to different religions. Rajesh Prasanna on the flute is a Hindu. Like I said, Alex is a Christian. I belong to the Sikh religion. Ehsan Ali is a Muslim. Aman Ali is a Muslim. And so that's further testament to the music that we are trying to create. A music without walls, a music without borders, a music of acceptance of each person's language, each person's beliefs, each person's truth. So even in this piece, Man Manam, there's the last verse, which thousands of years ago the poet wrote. He says, Mary's Christ am I am of Ali. And in the same two lines he says, I am Mary's Christ and I am of Ali. So people for so many years, so many wise people have been saying the same thing that we are trying to say today. So, Man Manam. Shankar Devaru Manam.
in love, lost to the world I am. I am not, yet I am. The purest of the pure I am. With him, yet without him I am. I am of the heart and vision. I am the beholder. I am not, yet I am. If you liked it, please remember to go to Manmanam on YouTube and view it so we get more likes. Last song? Falguni, is it time for us to do our last piece or do we have time for two? Two? Okay. So, let's do Slow Hallelujah and Alfat because she wants to hear Man Kunto Mola. So the next song we're going to do is called Hallelujah. Hallelujah is a call to God. And the reason we chose this song is because it expresses a very beautiful thought, which is what the Sufi Gospel Project, which is what we call our project, that's what it's about. It's about the fact that many different hallelujahs, many different calls to God can exist in harmony. It was originally written by a singer, songwriter, poet called Leonard Cohen. We've added to it, we've added a few verses. And one of the things that I'd like to share with you just before we start is a beautiful quote that I read many years ago. And I suppose that's influenced me to create the project. It says, "In my soul, there is a temple, a shrine, a church, a mosque that dissolve in God. Prayer should bring us to an altar where no walls or names exist. In my soul, there is a temple, a shrine, a church, a mosque that dissolve in God." Prahladji, aap
यहाँ बैठे हैं हमारे लिए बहुत खुशनसीबी है और आपका आशीर्वाद हमारे साथ है। मैं ऑडियंस के साथ ये शेयर कर रही थी, आपके लिए स्पेशल एक और कहना चाहूँगी। ये मेरी अम्मी का लिखा हुआ है, उन्होंने लिखा था, गुरु मेरे साथ खड़े हैं, गोविंद यहीं तो हैं, अल्लाह भी मौजूद है यहाँ, तो कौन कहाँ से है। Falguni, one, two. Okay, we'll do a quick one. We'll do an abridged version of Hallelujah because we have to end with Alfat. She's asked for Hallelujah. Come, we'll do a really abridged version of Hallelujah. Okay, one verse and go into solos. Go, Alex. So one verse and do sarangi solo, another verse. And... Hallelujah. Hallelujah.
Such a wonderful audience, and thank you to the Kabir Festival and Falguni for inviting us. Do you want us to do a quick alfat, or should we jump into? We have a flight to catch. Okay, so you have to first promise that you're going to join the Sufi Gospel Project page. You're going to go and listen to our song on YouTube, and if you want to download our music, go to oklisten.com. We're going to do an abridged version of this song because if we miss our flight, we have a performance in Hyderabad. You're just going to have to host us again, Falguni, for an evening performance. So, okay, quickly, Alfat, in bin, un bin, an bin, nukta yaar, padhaya re. If any of you can sing this with us, great. It's a really simple song, come on. Akshay, can you put this? Thank you.
फारसी और हिंदी और सब लफ्जों में कहा। ये जो आपके सामने बैठे हैं और हम मुख्यतः मालवा से हैं, उज्जैन, और हमें अंग्रेजी नहीं आती है उतनी, हम केवल हिंदी में बात करेंगे और विशेष रूप से मालवा में, और विशेष कबीर के पद या कबीर की जो मालवी लोक शैली है उसमें गाते हैं। और वहाँ पर कबीर को लोग अंतर से गाते हैं और जीने का प्रयास भी करते हैं, आप सब भी जीते हैं। मैं फिर से इस दूसरी संगीत की सभा में आप सबका स्वागत करता हूं, और आप सबका स्वागत भजनों के मार्फत हो, आप सबका स्वागत हमारे अंतर से हो, और इसी तारतम्य में आज के इस कार्यक्रम की शुरुआत होगी। सबसे पहले तो मैं सभी छात्र छात्राओं का हृदय से बहुत साधुवाद ज्ञापित करता हूं कि आप अपने जीवन में इसी तरह की खुशियां, इसी तरह की रोशनी, इसी तरह की समझ, परख और परख जो आप यहां पर एजुकेशन के माध्यम से, पढ़ाई के माध्यम से हासिल कर रहे हैं, उसको पूरे देश और दुनिया में मूर्त रूप देंगे ही, परंतु अंतर से भी एक अंतर की भी यात्रा आप और हम सबकी चलती है। बाहर की यात्रा तो जारी है ही सही, पर अंतर की यात्रा को भी शुरू करके जीने का प्रयास करें। और आज यहाँ मुंबई में कबीर फेस्टिवल के माध्यम से ये 8 तारीख से 12 तारीख तक अलग अलग जगहों पर अलग अलग कार्यक्रम आयोजित किए गए हैं, जिसमें फाल्गुनी जी, प्रीति जी और उनके बहुत सारे साथी और आप सबकी भी सहभागिता उसमें है। और हम चाहते हैं कि इसी तरह से जो सहभागिता आप और हम सबकी बनी है वो हमेशा बनी रहे। तो बस ज़्यादा आपसे कुछ कहना नहीं है, कार्यक्रम फिर से शुरू हो रहा है और अब संतों की वाणी और विशेष रूप से कबीर की वाणी आप सबके बीच में रखेंगे। ये पहले तो मैं इस शब्द के द्वारा आप सबका स्वागत करूं कि बहुत दिनों की जोहती रे, बहुत दिनों की जोहती न राम तुम्हारी बाट, जीतर से तू मिलन को और मन नहीं विश्राम। हमारे मन में आज विश्राम हो गया, आप सब मिल गए। अंतर से हम अपनी ओर से, सबकी ओर से, वो सदगुरु जो सबके अंदर मौजूद है, वो नूर जो सबके अंदर मौजूद है, वो ईश्वर, अल्लाह, राम लफ्जों के रूप में जो हम व्यक्त करते हैं वो सबके अंदर मौजूद है, उसको आमंत्रित कर रहे हैं आज यहाँ पर आए। और गुरु के बारे में आप सब जानते हैं, तो आज यहाँ पर आप सब में, हम सब में जो गुरुत्व है वो यहाँ पर है, उसको आमंत्रित कर रहे हैं इस भजन के द्वारा कि आज गुरु आ गया। और जब गुरु आ गए तो मन में कैसी उमंग होती है, कैसा उत्साह होता है, इस बात को इस भजन के द्वारा ये रखने जा रहे हैं। देवनारायण जी जो वायलिन बजा रहे हैं, देवनारायण सारोलिया, हारमोनियम के ऊपर है गुरुचरण दास जी, उसके बाद में है धर्मेंद्र टिपानिया, उसके बाद में है विजय टिपानिया, उसके बाद में ढोलक पर अजय टिपानिया, तंबूर के ऊपर अशोक टिपानिया, और टिमकी के ऊपर है मंगलेश मांगरोलिया। आप और हम सब ने जो अभी सुना वो बहुत बड़े गायक थे सोनम जी, और हम चूंकि उस तरह से यहाँ पर जितने भी बैठे हैं वो बड़े संगीतकार नहीं है,
बहुत छोटे हैं जिनको अब शुरुआत है और अंतर की आप सबसे जुड़ने का मेरा जहाँ तक ख्याल है पहली बार इनको अवसर मिल रहा है, आपका आशीष इनको मिलता रहे। और ये हम ये मानते हैं कि उधर से इधर हवा आएगी और इधर से गाते रहेंगे, बस यही आशा है और कुछ नहीं। तो आज आप सब आए, आप सबका स्वागत है इस भजन के द्वारा कि आज गुरु आवी आ रे मारा मन में उठे हिलोर, इनके मन में कैसी हिलोर और उमंग उठ रही है आप सबके मिलने से इस भजन में व्यक्त है। हे जी नमो नमो गुरुदेव को रे, नमो नमो गुरुदेव को ने नमो कबीर कृपाल, नमो संत शरणागति और सकल पाप हुई छा। एज सतगुरु ऐसा चाहिए और जैसे सूप सुभा, अर सार सार तो कह रहे और थोता देत बहा। आज गुरु आविया रे मारे मन में उठे रही लोर, आज गुरु आविया रे मारे घुमड़े उठे रही लो। पतंग संग डोर आज गुरु सतगुरु शब्द सुनाविया रे, नाच उठा मन मो साहेब शब्द सुनाविया जी, नाच उठा मन मो
कुछ धोखा ना रहा रे दरिया पाको चो अब कुछ धोखा ना रहा जी दरिया पाको चो सुरत सुहागण निर्फल लागी सुरत सुहागण निर्फल लागी अपने पिया की ओर आदि गुरु आदि समरथ मिलिया जी धर्म किया सब सहत भी मोहे समरथ मिलिया जी धर्म किया सब हाँ धर्म दास चर भाई चाहूं और आदि गुरु आदिया रे मारे आदि गुरु आदिया रे मारे हिंदे उठे हिलो गुरु के आने की जो श्रद्धा लगन या उसकी अनुभूति जब अंतर में होती है तो कैसी हिलोर उठती है कैसी उमंग उत्साह होता है आप सब जानते हैं। और ये तब होता जब हमारी करनी अच्छी हो हमारी रहनी गहनी अच्छी हो और जब ऐसा होता तो साहेब की साहेबी सब दूर दिखाई देती है और जिधर देखो उधर वो अल्लाह ईश्वर राम जो जिस शब्द से पुकारते वो दिखता है और उसका एहसास सब दूर होता है। इसीलिए कबीर कहते हैं कि साहेब तुम्हारी साहेबी सब घट रही समाए और जो मेहंदी के पात में लाली लखी ना जाए साहेब सब में है वो परमात्मा ईश्वर अल्लाह सब में है वो बाहर के अंदर नहीं हर इंसान के अंतर में है। इसी बात को कबीर एक पद में कहते हैं कि जहां देखूं अतू का तू ए जी साहेब तुम्हारी साहेबी और सब घट रही समा अरे जो मेहंदी के पात में और लाली लखी नहीं जा तो लाली मेरे लाल की और जित देखूं उतला में गई तुम्हें भी हो गई लाल तो लाल लाल तो सब कहे और सबके पल्ले लाल पर गांठ खोल देखा नहीं तो या से भया कंगा Yeah.
जगत के माही जादे तू मातू का तू है इनका भेद बताने रहूं साबुत करनी कर ले तू डाली तू जगत के माही जादे तू मातू का तू छोटो तू हो महावत ऊपर बैठे नहाकण वाला तू का तू हाथी में हाथी बन बैठो कीड़ी में छोटो तू हो महावत ऊपर बैठे नहाकण वाला तू का तू इनका भेद बता मेरा तू अच्छी करनी कर ले तू डाली फूल जगत के माही जाते तू हाँ तू का तू चोरी करके तू भग जावे पकड़ने वाला तू का तू चोरों के संग चोर बन जावे डाकुओं में भेड़ो तू चोरी करके तू भग जावे पकड़ने वाला तू का तू बोल गुरु महाराज की जय। भेदिया खोल करके जब हाथ में रखे तो वो माला माल हुए, नहीं तो कंगाल के कंगाल रह गए। इसलिए कबीर या गुरु नानक साहब या दादू या पलटू या बाबा बुल्ले शाह जितने भी संत पीर फकीर ओलिया हुए, उन्होंने अंतिम में जब देखा तो उन्होंने कहा कि हम लफ्जों के ऊपर एक दूसरे में विवाद कर रहे थे, परंतु वो लाली और वो नूर तो सबके अंदर एक है। वो जब ये बात जिस दिन समझ में आ गई तब हमें मालूम पड़ा कि हमें कोई ऐसे योगी, कोई ऐसे सन्यासी, कोई ऐसे साधक, कोई ऐसे समझी मिले जिन्होंने उस भ्रम को तोड़ दिया, और तोड़ दिया तब मालूम पड़ा कि ऐसे सच्चे सदगुरु इस संसार के अंदर सब दूर हुए और उन्होंने हमेशा सबको मिलाने का काम किया। और इसी बात को एक भजन के जरिए कहा कि वही समझ के लिए अलग अलग देश, हमारे देश से अलग अलग प्रांतों से इस कबीर फेस्टिवल में गाने वाले लोग, जीने वाले लोग, आप जैसे साधक लोग इस माध्यम से मिल रहे हैं। तो इस नगर के अंदर जो ऐसे योगी, ऐसे साधक, ऐसे गायक हुए हैं, उन्हीं बात को देखिएगा योगियों ने किस तरह से ये बात कही है। ये बात एक भजन के जरिए इस तरह से कहा है, मुख्य रूप से गुरुचरण इस बात को रखेंगे कि रमता जोगी आया नगर में,
इस नगर में भी एक रमता जोगी आया और इस नगर में भी एक जो रमता जोगी है जो सबके लिए है। और योगी का मतलब आप सब जानते हैं, योग बहुत करते हैं सब, और योग का मतलब होता है मिलना या जुड़ना। हम गणित पढ़ते थे तो योग है ना, जोड़ना होता है, तो हम अपने आप से कैसे जुड़े वो योग है। और जुड़ने का तरीका आप सब जानते हैं, इससे जुड़ें, इनसे जुड़ें, ऐसे जुड़ें। तो कैसे रमता योगी आया, भजन के द्वारा, गुरुचरण और सब साथी। सब योगियों का योग है और सब ज्ञानियों का ज्ञान। सब योगियों का योग है, सभी ज्ञानियों का ज्ञान। सब ध्यानियों का ध्यान है, ये तत्व स्वर का ज्ञान। अरि जागर संत पधारियान, वो गर स्वर्ग समान। पान फूल बरसे सदा, तो निपजे भक्ति ज्ञान।
आनंद खेले भाया सनमुख दर्शन पाया। सुन शिखर पे बालूडो खेले खेले सनमुख दर्शन पाया। रमता जोगी जोगी आया नगर में आज रमता जोगी आया। जाकी पार की बीवी लाने पाई रे नगर में आज रमता जोगी आया। हाँ रमता जोगी जोगी आया नगर में आज रमता जोगी आया। ए रमता जोगी आया नगर में आज रमता जोगी आया। ओ रमता जोगी कोई आया नगर में आज रमता जोगी आया। हाँ रमता जोगी आया नगर में आज रमता जोगी कोई आया। चाहे नाथ संप्रदाय हो चाहे और कोई जितने भी लोगों के दृष्टिकोण में संप्रदाय हैं, उन सबका एक ही उसूल रहा है कि हम अपने अंतर से जुड़ें, और जो जुड़ गया तो समझिएगा कि हमारा जितना भी भ्रम है, हमारी जितनी नासमझियाँ हैं, वो सब दूर हो गई। और इसीलिए यहाँ पर मच्छिंद्र नाथ जी ने इस बात को कहा कि इस कायारूपी शरीर के अंदर जो रमता योगी है, जो सबका एक जैसा है, उसका भ्रम तब मिटेगा जब कोई ऐसे सच्चे, ऐसे जो किसी बाउंडेशन में नहीं बांधे, ऐसे संतों के द्वारा, ऐसे साधकों के द्वारा ये बात आप और हम सबके बीच में रखी जाए। और इसीलिए इस तरह की नासमझी का जो गठरी हमने बांध रखी है, उसको उतारने के लिए कोई ऐसे सच्चे साधक काम करते हैं। और इसी बात को कबीर भी कहते हैं कि सदगुरु साहिबा ने सबका भ्रम तोड़ दिया। कैसे तोड़ा? अपने आप से जुड़ने के माध्यम से तोड़ा। इसी बात को एक भजन में इस तरह से कहा गया है। अच्छा, चाहे कबीर हो, चाहे गुरु नानक हो, चाहे संत फकीर पीर या औलिया हो, लफ्जों के रूप से चाहे अलग अलग हो सकते हैं, परंतु इस प्रकृति के अंदर आप और हम सब जो भी रहते हैं, सबकी खैरियत रखने वाला ही संत है, महंत है, पीर है, ओलिया है। और इसीलिए कबीर कहते हैं कि कबीर खड़े बाजार में और सबकी चाहे खेर, और ना कहूँ से दोस्ती और ना कहूँ से बेर। इसलिए एक शब्द में कहा है, वो अल्लाह के नाम से कहा हो, चाहे गुरु के नाम से कहा हो, या सदगुरु के नाम से कहा हो, या वाहिगुरु के नाम से कहा हो, इसी बात को एक अच्छे लेखक ने इस तरह से कहा है कि वो अल्लाह सब में है और उसका प्रवाह सबके अंदर सर्वांगसम स्थिति में होता है। इस बात को एक पद में इस तरह से कहा गया है। मालिकुल मुल्क ला शरीक लहु, मालिकुल मुल्क ला वहदहु ला इलाहा इल्लाहू
शम्स तबरेज़ गर खुदा तलबी खुशबू का इब्तदा है तेरे ही नाम तक हर इम्तहा है तेरी हमदो सना अल्हम्दुलिल्लाह के तू मेरे मोहम्मद का खुदा है अल्लाह हो हो अल्लाह हो हो अल्लाह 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 जब न थी ये जहां जब न था ये जमी जब न थी ये जहां जब न था चांद सूरज न थे आसमां जब न था चांद सूरज न थे आसमां जब न था राजे हक भी किसी पर आया जब न था राजे हक भी किसी पर आया जब न था जब न था कुछ यहाँ जब न था कुछ यहाँ था मगर तू ही तू अल्लाह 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 में है तू ही पुराण में तू ही गीता में है तू ही पुराण में तू ही गीता में है तू ही पुराण में तू ही गीता में है तू ही पुराण में तू ही मुरली में है तू ही आजान में तू ही मुरली में है तू ही आजान में तू ही बसता है हर एक
चार सू अल्लाह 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 क्या हवा क्या घटा सब में जलवा तेरा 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 सबको मालूम है तेरे दर का पता सबको मालूम है तेरे दर का पता हम भिखारी हैं तू ही अनंत बादशाह हम भिखारी हैं तू ही फकत बादशाह सबकी तू ही रखे सबकी तू ही रखे आबरू आबरू अल्लाह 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 अंधेरों में है तू उजालों में है तू अंधेरों में है तू उजालों में है तू अंधेरों में है तू उजालों में है तू अंधेरों में है तू उजालों में है चांद सूरज के तू ही तो फेरों में है चांद सूरज के तू ही तो फेरों में है परिंदों के अदना बसेरों में है तू परिंदों के अदना बसेरों में है बस तू ही है तू ही बस तू ही है तू ही और तू ही है तू ही अल्लाह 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 जब इंसान इस बात को समझ लेता है कि सबदुर एक ही अल्लाह का नूर है उसके रहनुमाई सबदुर एक जैसी है तो फिर ये बस वैसा ही वो अपने आप में सबदुर देखने लगता है। जब बुल्ले शाह को कहा कि अरे यार वो खुदा तो नाचने में मिलता तो वो नाचना ही शुरू कर दिया और उन्होंने इसी रूप में उनको पाया। बताइए जब इंसान अपने अंतर में उस नूर को देखता तो उसे फिर कोई दूसरा नजर नहीं आता।
और इतना पक्का विश्वास हो जाता है कि यदि उसको जहर भी दे तो पी लेता है, और उसके देख तू अग्नि में जल जाता जल जाता है, चाहे वो धारा किसी किस्म की हो, और वो धारा है केवल एक प्रेम की, एक सद्भाव की, चाहे सगुण हो चाहे निर्गुण हो। और इसी बात को अंतिम में मीरा का एक पद है जिसने उसके नाम पर उसको मारने के लिए कह दिया कि जहर पी जाओ, तो पी गई और वो अमर हो गई। इसी बात को एक शब्द में इस तरह से कहा गया है कि मीरा जहर को प्यालो पी गई रे, और राम नाम की डोर पकड़ भव पार उतर गई रे, और वो अमृत पीकर वो जहर दिया, जहर पीकर के भी अमृत हो गया। इसी बात को मीरा ने किस तरह से अपने जीवन में उसको कितने विश्वास और निष्ठा के साथ में ग्रहण करके इस बात को जाहिर किया, भजन इस तरह का है। तो विरहणी दे संदेश रो और सुना हमारे पी अर जल बिन मछली क्यों जिए, ये पानी में काजी तो विरह तेज तन में तपे और अंग रहा खुला अर घट सुना जीव पीव में वहां मोती ढूंढ जा। जहर को प्यालो पी गई रे, राम नाम की डोर पकड़ भो पार उतर गई रे। ओ मीरा जहर को प्यालो पी गई रे, राम नाम की डोर पकड़ भो पार उतर गई रे। जहर को प्यालो राणा ने भेजो दीजो मीरा के हाथ रे। हाँ जहर को प्यालो राणा ने भेजो दीजो मीरा के हाथ रे। कर कर चरणा मत पी गई रे, कर चरणा मत पी गई रे, भेजा नो गोपाल मीरा मीरा ओ मीरा। जहर को प्यालो पी गई रे, राम नाम की डोर पकड़ गोपाल उतर गई रे। सांप टुपारो राणा ने भेजो दीजो मीरा के हाथ रे। सांप टुपारो राणा ने भेजो दीजो मीरा के हाथ। हाँ सांप टुपारो राणा ने भेजो दीजो मीरा के हाथ रे। सांप टुपारो राणा ने भेजो दीजो मीरा के हाथ। पर खोल टुपारो देखियो रे, खोल टुपारो देखियो तो निकलो नौसरहार मीरा मीरा ओ मीरा। Oh,
भी छुट्टी पारो राणा ने दे जो दीजो मेरा के हाथ रे छुट्टी पारो राणा ने दे जो दीजो मेरा के हाथ रे जोड़ कर करूं विनती सुन ली जो करतार रे हाथ जोड़ कर करूं विनती सुन ली जो करतार हाथ जोड़ कर करूं विनती सुन ली जो करतार रे हाथ जोड़ कर करूं विनती सुन ली जो करतार रे हर भाई मेरा तो सतगुरु मिल गया भाई मेरा तो सतगुरु मिल गया हो गई ओ निहाल मेरा ओ मेरा ओ मेरा जय को चालू की रे राम नाम की जोर पकड़ वो पार कर की रे हरि नाम की जोर पकड़ वो पार उतर गए रे हो पार उतर गए रे बोल से पार उतर गए रे हाँ पार उतर गए रे बोल से पार उतर गए रे मीरा ओ मीरा ओ मीरा जय को चालू की रे राम नाम की जोर पकड़ वो पार उतर गए रे हाँ हरि नाम की जोर पकड़ वो पार उतर गए रे हाँ गुरु नाम की जोर पकड़ वो पार उतर गए रे हाँ सत नाम की जोर पकड़ वो पार उतर गए रे इस तरह से यही आशा और अपेक्षा कि आप और हम सब उस प्रेम की उस आत्मीयता की उस सदनाम की सदज्ञान की डोर जो सबके साथ हमेशा है उसी से जुड़े रहे ताकि इंसान के बीच में यदि किसी न किसी प्रकार की दूरियां हो वो दूरियां दूर हो सके और इसी शब्द के साथ में हम सुमैया कॉलेज के सभी इन आयोजकों को जिन्होंने ये जगह मुहैया कराई आप सबका हृदय से बहुत साधुवाद ज्ञापित करते हैं और कबीर फेस्टिवल के माध्यम से आप सबसे रूबरू होने को जो अवसर हमें मिला इसलिए हम सौभाग्यशाली हैं आशा और अपेक्षा है कि आप और हम सब इसी तरह से संतों की पीर फकीर ओलियों की उन अनुभूतियों को जीने का प्रयास करें ताकि ये दूरियाँ दूर हो सके और आपने इतनी आत्मीयता के साथ में सुना आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत साधुवाद